अब इनको रखें कहाँ पे यार, परेशानी हो रही है। आपका कोई आइडिया? पापा मुझे आइडिया आया। बताओ। ये जो केज बचा हुआ है ये कौन सा वाला? कौन सा वाला? बचा तो कोई नहीं हुआ अबू। कौन सा वाला? मैं कहता हूँ इस तरीके से इधर बंद करते तो फिर हम बंद करें इनको इधर, ये वाला केज बचा हुआ है। हाँ यार बस ठीक है गाइस, हम इनको इसी केज में बंद कर देंगे, तो फिर वो उनको कहाँ करें? स्प्लिट्स को बफ अंकल के केज में। सही है गाइस, ये हो गया। ठीक है, हम इनको इधर बंद करेंगे।